नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे एनिमल लवर यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पशुओं का अडर यानी कि लेवटी बहुत छोटा है और आपको उसको बढ़ाना है, अगर चाहते हैं कि आप अपने पशुओं का अडर यानी कि लेवटी गादी बढ़ाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा। तो आज हम आपके सामने एक ऐसा फार्मूला लेकर आए हैं, देसी फार्मूला, जिससे आप अपने पशुओं का लेवटी यानी कि गादी बढ़ा सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि वो कौन सा फार्मूला है जिससे हम अपने पशुओं का लेवटी गादी बढ़ा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। तो मैं सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे वाले बेल को जरूर दबा लीजिए, जिससे नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि जो हमारी पशु है वो गाभिन होनी चाहिए, इसलिए कि जो गाभिन पशु है उसी का हम जो है कि पूरी तरह से विकास करते हैं, लेवटी और गादी का कर सकते हैं। अन्यथा अगर हमारी पशु दूध देने के पीरियड में है तो उस समय हम अपने पशुओं का जो है कि लेवटी अडर नहीं विकास कर पाते हैं, क्योंकि अगर हम किसी भी प्रकार का कोई भी विटामिन देते हैं लेवटी गादी बढ़ाने वाला, तो उससे जो है कि ज्यादा असर नहीं करता है जितना असर करता है गाभिन पशुओं को ये विटामिन देने में। तो सबसे ज्यादा कौन सा विटामिन फायदेमंद होता है पशुओं का लेवटी और गादी बढ़ाने में, ये जानना हमें सबसे जरूरी है। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि जो विटामिन एच होता है वो होता है कि पशुओं का जो लेवटी होता है, गादी होता है, अडर होता है, उसको बढ़ाने में सबसे ज्यादा कारगर होता है, सबसे ज्यादा काम करता है विटामिन एच। और ये हमको अति आवश्यक जानना जरूरी है कि विटामिन एच कहाँ मिलता है और कौन से चीज में मिलता है जिससे हम अपने पशुओं को दे सकते। इसलिए कि ये कोई चुटकुला या कोई ऐसा कोई झट से जादू नहीं है कि आप चाहें तुरंत जो है कि आपके पशुओं का लेवटी और गादी बढ़ जाएगा। नहीं, उसके लिए हमें ढूंढना पड़ेगा कि गादी कैसे बढ़ता है। तो गादी तो बढ़ता है विटामिन एच से, और विटामिन एच कौन कौन ऐसी चीज है जिसमें पाया जाता है, तो उसके बारे में हम जानेंगे। और वहीं पशुओं को मात्रा में अगर हम बढ़ा देते हैं तो हमारे पशुओं का जो है कि ये चीज बिल्कुल ही बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो जितने भी, मैं आपको बता दूं, जितने भी आपके घर में मोटे अनाज होते हैं, जैसे गेहूं हो गया, बाजरा हो गया, जौ हो गया, मक्का हो गया, मक्का में भी काफी मात्रा में विटामिन एच पाया जाता है, गेहूं में भी कुछ मात्रा में विटामिन एच होता है। तो आप इन चारों चीजों को देना है आपको अपने पशुओं को, जो कि आपके पशु जो गर्भकाल में हो, तो इन चारों चीज को देना है। मोटे अनाज, जितने भी घर में मोटे अनाज हो, जैसे केरा है, उसमें विटामिन एच काफी मात्रा में होता है, ये देना है। लेकिन प्लस में एक ऐसी चीज है जो कि उसमें काफी कूट कूट कर विटामिन एच होता है, पशुओं के जो है कि लेवटी और गादी बढ़ाने में काफी मददगार होता है। तो आइए जानते हैं। तो उसमें हम 3 तरह के त्रिकुटा फार्मूला यूज करेंगे, जो कि हमारे क्षेत्रों में ये लेवटी और गादी बढ़ाने के लिए बहुत ही कारगर लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। तो उसके लिए हमें लेने पड़ेंगे कम से कम जो है कि 20 पत्ते हमको लेने होंगे, जो है कि अमरूद के 20 पत्ते लेने होंगे कम से कम हमको जामुन के, और 10 पत्ते हमको लेने होंगे बेर के। ये तीनों जो है कि आपस में लेकर और मिक्स कर देना है। मिक्स करके उसमें हमें 25 ग्राम जो है, या 25 ग्राम अथवा 50 ग्राम हम उसमें अजवाइन मिलाना है। और उसके बाद हमें 25 ग्राम जो है कि उसमें सरसों का जो है कि जो बीज होता है, सरसों का जो आप मस्टर्ड ऑयल हम कहते हैं उसको, जो गोला गोला होता है, उसको ऐड करना है। और 25 ग्राम हमको राई, जिसको तीसी बोलते हैं, उसको ऐड करना है, ज्यादा ऐड नहीं करना है। इसका जो है कि एक आटा में आपको एक छोटा सा आटा का पेड़ा बनाना है, उसको उस पेड़े में मिला के और अपने पशुओं को दे देना है। ये एक टाइम देना है पशुओं को खाना खिलाने के बाद। ये लगातार आपको 3 दिन देना है। 3 दिन देने के बाद आपके पशुओं का जो है ये विकास जो है कि महीने में ये आपको स्तर देखने को मिल जाएगा। 1 महीने में आपको 3 दिन देना है, फिर नेक्स्ट मंथ 3 दिन देना है। ये कब देना है, तो आपको 3 महीने जब आपकी पशु गाभिन हो जाए तो उसके बाद देना है। 3 महीने के बाद ही देना है। 3 महीने में, चौथा महीना में देना है, फिर एक 5वां महीना में देना है, फिर 6वां महीना में देना है। ये आपको 3 महीना तक देना है, और 3-3, 4-4 दिन देना है एक एक महीने में। सुबह दे दीजिए खाना वाना खिला के, फिर नेक्स्ट डे दे दीजिए उसको भोजन करा के,
और फिर उसके बाद नहीं 3 दिन देना, फिर उसके बाद 1 महीना नहीं देना है। इससे आपके पशुओं का जो है कि लेवटी और गादी जो है कि बिल्कुल फैलना शुरू हो जाएगा, और जब समय हो जाएगा उसका पशु का तो उसका लेवटी काफी बढ़ जाएगा। तो ये बहुत ही देसी और कारगर फार्मूला है। हाँ, हर पशुओं पर हर सिस्टम जो है कि कारगर नहीं होता है। तो मैं एक बार और आपको एक सलाह देना चाहता हूं कि किसी भी कार्य को करने से पहले, मान लीजिए कि आयुर्वेद का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, फिर भी मेरा एक आग्रह होता है अपने हर पशुपालकों को कि कोई भी कार्य करने से पहले अपने नजदीकी पशु चिकित्सा केंद्र में एक बार अवश्य परामर्श ले लें, तभी किसी कार्य को करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट के जरिए हमें पूछ सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।